वालेकुम, मेरा नाम आसिफ नवाज़ है। मैं पिछले तकरीबन 15 से 20 दिन मुझे जो है ना बुखार, खांसी ये हो रहा था, तो मैं 2 दिन पहले यहाँ पे पहुँचा हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी मेरी पोज़ीशन काफ़ी बेहतर है और डॉक्टरों ने और स्टाफ़ ने मुझे अच्छा ट्रीट किया है और मैं इनसे बिल्कुल सैटिस्फ़ाई हूँ। माशाअल्लाह जो है ना डॉक्टर भी अच्छे हैं और अच्छे तरीके से जो है ना वो चेकअप कर रहे हैं। टेस्ट वग़ैरह मेरे हुए हैं, आज काफ़ी सारे टेस्ट जो हैं उनकी रिपोर्ट्स आई हैं, वो भी काफ़ी बेहतर हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं काफ़ी बेहतर हूँ और डॉक्टरों से और कायद-ए-आज़म हॉस्पिटल का जो स्टाफ़ है, अमला है, उससे मैं मुतमिन हूँ।